हेलो फ्रेंड, देखिए तो रूपाली क्या कर रही है। 10:22 हो रहा है। देखिए अब भी प्याज छान रही है। इतना प्याज का छान रही है, रात को कौन खाएगा। देखिएगा इस कैसा है बताइए। अभी देखिए इतना बड़का प्याज छानी है। देखिए छान रही है। देखिए अभी इतना छानने का बाकी है। पराठा बना चुकी है। देखिए बताइए कमेंट में कैसा है पराठा। जला नहीं, जला नहीं है, ठीक है। तो देखिए बना रही है। किचन कुक पढ़ रही थी, अभी बनाई है। गुड नाइट फ्रेंड। कल सुबह में गुड मॉर्निंग वाला वीडियो में मिलते हैं। बोल दो गुड नाइट।